Hello student. In today's class we will discuss about the heart valve and heart sound. Okay. The human heart is completely four chamber. जो ह्यूमन का हार्ट होगा completely फोर चैम्बर होगा. दिस इज द टू एट्रिया टू वेंट्रिकल. अभी हम स्ट्रक्चर की बिल्कुल बात नहीं कर रहे हैं. ठीक है. देखिए दिस इज द सुपीरियर वेना कैवा. दिस इज द इन्फीरियर वेना कैवा. Superior vena cava collect deoxygenated blood from the upper part of the body and drain into the right atrium. Superior vena cava collect impure blood from the upper part of the body and drain into the right atrium. It carry a valve known as Haversian valve. Clear? Inferior vena cava, this is the inferior vena cava. Inferior vena cava collect deoxygenated blood into the from lower part of the body and also drain into the right atrium. It also carry a valve which is called Eustachian valve. Okay. फिर एक होगा कोरोनरी वैन जिसका ओपनिंग होगा कोरोनरी साइनस. यहाँ पे ओपनिंग होगा कोरोनरी साइनस जो माना जाएगा. तो व्हाट इज द कोरोनरी साइनस? इट इज द ओपनिंग ऑफ कोरोनरी वैन and coronary vein collect deoxygenated blood from the wall of the heart and it also carry a valve which is called Thevesian valve. तो तीन वेल्व तो आपको ये याद रखना है. वन इज हेवर्सियन वेल्व विच इज प्रेजेंट इन सुपीरियर वेना कैवा. वन इज यूस्टिचियन वेल्व विच इज प्रेजेंट इन इंफीरियर वेना कैवा. वन इज थेवेशियन वेल्व विच इज प्रेजेंट इन कोरोनरी वेन मेनली कोरोनरी साइनस. ठीक है. फिर होगा एक होगा एवी वाल्व, एक होगा सेमिलिनर वाल्व. एक होगा एवी वाल्व, एक होगा सेमिलिनर वाल्व. एवी स्टैंड फॉर एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व. इट इज फर्दर टू टाइप. वन इज राइट एवी वाल्व, वन इज लेफ्ट एवी वाल्व. राइट एवी वाल्व आर ट्राइकस्पिड, left AV valve or bicuspid. Tricuspid means it have three muscular flap. इसके अंदर तीन मस्कुलर फ्लैप होंगे. सो इट इज कॉल्ड ट्राइकस्पिड वेल्व. लेफ्ट वेल्व के अंदर क्या होंगे? देयर इज अ टू मस्कुलर फ्लैप, इसलिए इसको क्या बोलेंगे? बाइकस्पिड वेल्व. ऑल्सो कॉल्ड मिट्रल वेल्व. ओके. दिस इज द एवी वेल्व. ओके. वन इज सेमिल्यूनर वेल्व. सेमी का मतलब होता है हाफ, ल्यूनर मतलब होता है मून. इट लुक्स लाइक अ हाफ मून. वन इज पल्मोनरी वेल्व, वन इज aortic valve. दिस इज द पल्मोनरी aorta, दिस इज द सिस्टेमिक aorta. तो यहाँ पे जो वेल्व होंगे दिस इज द सेमिलिनर वेल्व. लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, सेमिलिनर वेल्व स्ट्रक्चरली ट्राइकस्पिड, मतलब इनके अंदर भी क्या होंगे? देयर आर थ्री फ्लैप. ठीक है. तो बाय द क्लोजिंग ऑफ एवी वेल्व and by the closing of semilunar valve we can hear two main heart sound. अभी हम जनरली वेल्व और साउंड के बारे में बात कर रहे हैं. ओके. तो बाय द क्लोजिंग ऑफ एवी वेल्व एंड क्लोजिंग ऑफ सेमिलुनर वेल्व वी कैन हेयर टू टाइप ऑफ मैन हार्ट साउंड. द फर्स्ट साउंड इज लब साउंड. पहला जो साउंड होगा दिस इज द लब साउंड. इट इज ऑल्सो कॉल्ड फर्स्ट हार्ट साउंड. दिस इज द S1 साउंड. इट इज लॉन्ग साउंड एंड बूमिंग साउंड. बूमिंग मतलब एक भारी आवाज़. एंड इट इज़ फॉर 0.16 सेकेंड प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ एवी वेल्व. और एवी वेल्व कब क्लोज होंगे? ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर सिस्टोल. बहुत ही इंपॉर्टेंट है. देखिए जब वेंट्रिकल का सिस्टोल होगा, सिस्टोल इट मीन्स कॉन्ट्रैक्शन, द एवी वेल्व इज क्लोज. रेस्पेक्टिव साइड एवी वेल्व क्लोज होंगे तो फर्स्ट साउंड हियर्ड होगा. दिस इज द लब साउंड. क्लियर? इतने आपको पॉइंट याद रखना है. द अनदर इज डब साउंड. इट इज शॉर्ट साउंड बट शार्प साउंड. शॉर्ट है, शार्प है. इट इज ऑल्सो कॉल्ड S2 साउंड प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमिलिनर वेल्व. और ये कब सुना जाता है? जब सेमिलिनर वेल्व क्लोज हो. दिस इज द सेमिलिनर वेल्व. सेमिलिनर वेल्व कब क्लोज होंगे? ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर डायस्टोल. जब वेंट्रिकुलर डायस्टोल में जाएंगे तो सेमिलिनर वेल्व इज क्लोज. यहाँ पे जो प्रेशर होगा वो फॉल होगा, द वेल्व इज क्लोज, द सेकेंड हार्ट साउंड इज हियर्ड. ओके.
and its time is 0.112 सेकेंड। क्लियर। अब देखिए अगला क्वेश्चन इसमें क्या होता है, व्हाट इज द टाइम बिटवीन द लब एंड डब और डब एंड लब। ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है आपके नीट एग्जाम में। देखिए यहाँ पे, उससे पहले मैं कार्डिक साइकिल का जर्नल व्यू आपको दिखाता हूँ। एक कार्डिक साइकिल के लिए कितना टाइम होगा, 0.8 सेकेंड। उस 0.8 सेकेंड में 0.1 सेकेंड क्या होगा, एट्रियल सिस्टोल होगा। और वेंट्रिकुलर सिस्टोल का टाइम कितना होगा, 0.3 सेकेंड। और जॉइंट डायस्टोल का टाइम कितना होगा, 0.4 सेकेंड। तो जॉइंट डायस्टोल के बारे में थोड़ा अपन देख लेते हैं। जॉइंट डायस्टोल आर द टाइम फॉर विच ऑल द चैम्बर आर इन रिलैक्स स्टेट। इस टाइम में सभी चैम्बर रिलैक्स होंगे। ठीक है। 0.1 क्या किसका टाइम है, दिस इज द एट्रियल सिस्टोल। जब एट्रियल सिस्टोल होंगे तब क्या होगा, वेंट्रिकुलर डायस्टोल में होंगे कि नहीं होंगे। ठीक है ना। तो अगर मेरे को वेंट्रिकुलर सिस्टोल का टाइम दिया है, वेंट्रिकुलर डायस्टोल का टाइम निकालना हो तो कैसे निकालूंगा, 0.4। इसमें तो सभी चैम्बर रिलैक्स हैं। और जब एट्रियल सिस्टोल में होगा तो वेंट्रिकुलर डायस्टोल में होगा कि नहीं। तो 0.4 0.1 कितना हो गया, 0.5 सेकेंड। इट इज़ द टाइम ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल। क्लियर। वैसे मेरे को एट्रियल डायस्टोल का टाइम निकालना है। ठीक है। क्योंकि एट्रियल सिस्टोल का टाइम कितना है, 0.1 सेकेंड। और ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल है, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होंगे तो एट्रियल डायस्टोल में होंगे कि नहीं। तो 0.3 ये आया। इसमें तो एट्रिया को डायस्टोल में होना ही है। तो 0.4 प्लस 0.3 0.7 इट इज़ द टाइम ऑफ एट्रियल डायस्टोल। तो मैंने आगे की बात आपको बता दी है। अब देखिए यहाँ पे लब साउंड सुनाई आया है, उसके बाद लगभग 0.3 सेकेंड के बाद हमको डब साउंड सुनाई आएगा। तो टाइम बिटवीन द लब एंड डब इज 0.3 सेकेंड। अब देखिए डब और लब के बीच टाइम कितना है ना, ये डब वाला चल रहा है, ये डब चलेगा। उसके बाद ये अपन को लब साउंड सुनाई आएगा। तो 0.4 और 0.1 कितना होगा, 0.5। मतलब 0.5 सेकेंड के बाद हमको फिर से लब साउंड सुनाई आएगा। बहुत ही इम्पोर्टेंट है, नीट के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये। ओके। पहले लब साउंड सुनाई आया, उसके कितने देर के बाद डब साउंड सुनाई आएगा, आफ्टर द 0.3 सेकेंड। उसके बाद डब साउंड सुनाई आया, डब साउंड के बाद कितने देर के बाद लब साउंड सुनाई आएगा, दिस इज द 0.5 सेकेंड। ओके। तो इट्स ऑल अबाउट द हेड वेल्व एंड हेड साउंड। ओके। क्लियर। थैंक यू।